बारिश के बाद सड़कों पर भरा ये पानी, माल लादने के लिए खड़े ये ट्रक और ऐसे बेबस इंतज़ाम। ये नज़ारा हम आपको दिखा रहे हैं पानीपत जंक्शन के साथ ही जाती रेलवे लाइन का, जो वहाँ पर रोड है जो गोहाना रोड तक जाती है। तो यहाँ पर पहले जो रास्ता था वहाँ पर रेलवे ने गेट तैयार कर दिया, गेट खड़ा कर दिया रातों रात, ये कहकर कि हमारा काम रास्ता देना नहीं है। ठीक है, लेकिन अब जो ये हाल हम आपको दिखा रहे हैं, जो ग्राउंड रिपोर्ट हम आपको दिखा रहे हैं, यहाँ पर आप देख पाएंगे कि ये बड़े बड़े ट्रक जो कि माल लाद कर जाते हैं, फिर बाद में उस माल को सप्लाई किया जाता है और इसी से एक बढ़िया कमाई का साधन रेलवे के लिए तैयार होता है, रेवेन्यू का एक बड़ा हिस्सा जनरेट होता है। लेकिन अब सवाल यह है कि रेलवे ने गेट तो खड़ा कर दिया ये कहकर कि हमारा काम रास्ता देना नहीं है, लेकिन यहाँ जो ट्रक आते हैं माल लादने के लिए मालगाड़ी से, तो फिर उन्हें सुविधा देना किसका काम है? अगर कमाई रेलवे की है तो फिर सुविधा कौन देगा? क्योंकि यहाँ पर अगर आप देखेंगे सड़क पर पानी भर चुका है। उससे भी ज़्यादा अगर आप एक और चीज़ देखें कि यहाँ पर खुला आसमान है और ये ट्रक बारिश में ऐसे ही खड़े रहेंगे, और ना ही यहाँ पर ट्रक ड्राइवर्स के लिए कोई बेहतर सुविधा है कि अगर बारिश हो तो माल बचाया जा सके। यहाँ पर ट्रक ड्राइवर अपने तरीके से माल को ढक देते हैं और अपने बचने का इंतज़ाम भी खुद ट्रक में बैठकर या कहीं और जाकर बैठ जाते हैं। यानी उनके लिए किसी भी प्रकार का इंतज़ाम रेलवे ने नहीं किया है। बेशक रेलवे की कमाई होती है, लेकिन यहाँ पर रेलवे ये कहता हुआ दिखाई दे रहा है कि हमारा काम सुविधा देना भी नहीं है, बस माल को देना है। लेकिन यहाँ पर बड़ा सवाल यह है कि बारिश तो हर साल ही आती है, मॉनसून हर साल ही आता है, तो ऐसे में अब तक ऐसे इंतज़ाम क्यों नहीं हुए कि वो ट्रक ड्राइवर जो कि सोते भी नहीं हैं, दिन रात सप्लाई करते हैं सप्लाई के दिनों में, तो ऐसे में अगर उन्हें किसी भी प्रकार का आराम चाहिए या फिर अपने माल को बचाने के लिए इंतज़ाम चाहिए, तो वो इंतज़ाम उन्हें कौन देगा? अब यहाँ पर बारिश से बचने के बस एक छोटा सा पुल है, पुल के नीचे खड़े होकर वो खुद को बचाएं या फिर माल को, ये बड़ा सवाल है। अब अगर ट्रक एक के साथ एक लगातार खड़े हो जाएंगे तो रास्ता ब्लॉक है, ये और बड़ी समस्या है क्योंकि ट्रक आगे नहीं जा पाएंगे। तो ऐसे में बड़ा सवाल यह है कि रेलवे के पास जब इतनी बड़ी खाली रोड है तो यहाँ पर किसी भी प्रकार का अभी तक शेड क्यों नहीं बनाया गया, और ये जो ट्रक ड्राइवर्स हैं इनके माल को बचाने के लिए कोई सुविधा क्यों नहीं हुई? लगातार देखिए तस्वीरें। ये देख सकते हैं यहाँ पर गंदगी का अंबार लग चुका है बारिश के चलते। एक दो नहीं, यहाँ पर इस समय भी सैकड़ों ट्रक खड़े हैं और ट्रक के ड्राइवर मजदूर जो हैं छुपने की जगह यहाँ पर ढूंढते रहते हैं, लेकिन उन्हें कहीं कोई ठिकाना नहीं मिलता है। नमस्ते भाई, पहचाना मेरे को? ये देख सकते हैं हालात यहाँ पर रेलवे लाइन के साथ बनी सड़क का हालात इतने बुरे हैं यहाँ पर। देखिए लाखों रुपए का माल जो है यूं ही बारिश में रखना पड़ता है, लोगों को परेशानी होती है, लेकिन किसी तरह की कोई सुविधा यहाँ पर किसी को नहीं मिलती है। हालात ये पानीपत के हैं। ये देखिए जाटल वाला पुल आ चुका है यहाँ पर और सैकड़ों की संख्या में ट्रक यहाँ पर खड़े हैं माल ढुलाई के काम के लिए, लेकिन रास्ता इनको नहीं मिल पा रहा। बारिश की वजह से ये लोग परेशान हैं और बारिश के चलते ये लोग, ये देखिए बारिश से बचने हेतु यहाँ पर खड़े हैं और माल बारिश में किस तरीके ढुलाई किया जाए, क्योंकि अगर माल गीला हो गया तो शायद इन्हें इनकी दिहाड़ी